السلام علیکم اینڈ گڈ مارننگ فرام تقریباً چلم چوکی، کیونکہ میں تھوڑا سا اوپر آ گیا ہوں چلم چوکی سے. کل میں منی مرگ سے ٹائم سے واپس تو آ گیا تھا، چائے کی بریک لے کے دیوسائی کے لیے نکلنا تھا، لیکن جب چائے کی بریک لینے کے لیے رکا ہوں تب اچھی بھلی دھوپ تھی، لیکن اچانک سے جو ہے وہ اچھی بھلی بارش اور شدید قسم کی جو ہوا تھی نا وہ چلنا شروع ہو گئی، اور وہ چلی شام تقریباً 6:30 بجے تک. تو اس کے بعد میں نے یہی بہتر سمجھا کہ منی مرگ جو چلم چوکی میں اسٹے کر لیتا ہوں. تو ابھی جو ہے وہاں سے نکلا ہوں، ناشتہ مشتہ کر لی ہے، چیک پوسٹ پہ انٹری کروا دی ہے. تو ابھی بھی کلاؤڈی ہے کافی، لیکن اللہ کرے کہ بارش نہ ہی ملے ہمیں، کیونکہ اس ٹریک پہ جو ہے وہ بارش بہت مسئلہ کرے گی. یہ تقریباً اس دیوسائی پلینس کو کراس کرنے میں کوئی 5 گھنٹے تو آرام سے لگ جائیں گے. تو یہ 5 گھنٹے کا جو رستہ ہے یہ بالکل ہی وہ کچا رستہ ہے، مٹی والا. تو جب بارش ہوتی ہے تو پھر وہ ٹریک بہت مشکل ہو جاتا ہے، سلپری ہو جاتا ہے بہت زیادہ، اور کہیں بھی آپ رک نہیں سکتے اگر بارش تیز ہو جاتی ہے، کیونکہ کہیں آپ کو چھاؤں ملے گی نہیں، نہ کوئی چھت ملے گی نہ چھاؤں ملے گی. تو اس لیے ہلکی پھلکی بارش کی تو خیر ہے، لیکن جو شدید بارش ہے نا بس وہ نہ ہو. اس کا بھی جو روڈ ہے وہ تقریباً سملر ہے تھوڑا سا جیسے کل سٹارٹ ہوا تھا اس کا منی مرگ کا، لیکن یہ تقریباً ٹوٹلی ایسی گرینری چلنی ہے اسکردو سے جب ہم نیچے اتریں گے دیوسائی سے اسکردو کے لیے. ابھی صبح صبح کا ٹائم ہے تو کوئی بھی خاص جو ٹریفک ہے یا ٹریولنگ ہے ٹورسٹ کی وہ نظر نہیں آ رہی. کچھ کیمپنگ سائٹس جو یہاں سے شروع ہوتی ہیں دیوسائی کے سٹارٹنگ میں آ جاتی ہیں. یہ اگر نائٹ اسٹے کرنا ہے تو یہ ایک سپورٹ ہے شروع میں آ جاتا ہے دیوسائی کے، اور میرے خیال سے یہاں سے جو ہے وہ دیوسائی شروع ہونے والا. جی بالکل، یہ بورڈ لگا آ گیا ہے دیوسائی نیشنل پارک کا، انٹرنگ دیوسائی نیشنل پارک استور. تو جی یہ ہے سارا دیوسائی، اور وہ ہمارے سامنے اس وقت جو ہے وہ سوشل لیک ہے. اس سائڈ پہ بھی ہم رک سکتے ہیں، لیکن اس کا جو ویو پوائنٹ ہے وہ جو سامنے وائٹ آپ کچھ کنٹینز وغیرہ نظر آ رہی ہیں وہ اس کا اصل ویو پوائنٹ ہے. ٹھنڈ صحیح شروع ہوگی، یہ 12 ٹمپریچر ہو رہا ہے یہاں پہ. اس لیک پہ آپ جب مرضی آ جائیں آپ کو مچھر بہت ملیں گے، کھڑا نہیں ہونے دیتے بندے کو نا. تو ابھی بس جلدی سے وہ ویو پوائنٹ پہ چلتے ہیں، وہ سامنے جا کر ڈرون اڑاتے ہیں، کیونکہ بارش کا کوئی پتہ نہیں ہے کب آ جائے. یہاں پر بھی جو ایک پروپر کیمپنگ سائٹس ہے وہ بن چکی ہیں. جب میں لاسٹ ٹائم آیا تھا، میرے خیال 19 یا 20 میں آیا تھا، تب یہاں پر یہ کیمپنگ کا اتنا کوئی خاص انتظام نہیں تھا، لیکن اب تو اس سائڈ پہ بھی، اس سائڈ پہ تو تب بالکل بھی نہیں تھا، تب وہاں پر کنٹینز وغیرہ تھیں، لیکن اب تو اس سائڈ پہ پورا وہ ایک جو کہہ لیں سوشل لیک سے نکل رہے ہیں. وہاں پر کھڑے ہونا اتنا کوئی مشکل تھا نا، اتنا کوئی مچھر ہے، اور صحیح وہ ڈھیٹ مچھر نہیں ہوتا جس کو مطلب آپ پھونک مار کے اڑاتے ہو تو نہیں اڑتا، اس کو مارنا پڑتا ہے تو مرتا ہے اڑتا نہیں ہے ایسا وہ، اور زہریلا ایسے لگتا ہے کہ جیسے پتہ نہیں کسی چیز نے کاٹ لیا ہے کوئی صحیح زہریلی چیز نے، کیونکہ جو دیوسائی سے اتر کے جو اسکردو والا پیچ ہے نا ستپارہ گاؤں تک، وہ
उसको मैं चाहता हूँ कि वो दिन दिन में हो, वो थोड़ा ख़तरनाक सा है। आगे जो है मुझे मौसम जो है बहुत ख़राब लग रहा है, धूप जो है वो मेरा ख्याल उसका दूर दूर तक कोई निशान नज़र नहीं आएगा। तो खैर ये बहुत लंबा ट्रैक है अभी, तो अभी अपना जो म्यूज़िक है वो सुनते आराम से जाते हैं। सोलो ट्रैवलिंग का ये भी मेन फ़ायदा कि ये भी है कि आपको किसी ने बुलाना नहीं होता, तो सुकून से अपना म्यूज़िक लगा लो और जो है अपनी राइड इंजॉय करते आहिस्ता आहिस्ता चले जाओ। इसका पानी साफ़ है तो आपको आइडिया हो जाता है कि लेफ़्ट रखूं कि नीचे क्या सूरत हाल है। मेहरबानी जी, ऐसे वाटर क्रॉसिंग जो है वो देवसाई में काफ़ी क्रॉस करने को मिलती हैं, कुछ बड़ी हैं कुछ छोटी हैं। अभी ये सामने वाला पॉइंट नज़र आ रहा है, वहाँ पे कुछ कैंपिंग है, कंटीन्स वगैरह होंगी, तो इस पॉइंट को मेरे ख्याल से काला पानी कहते हैं, क्योंकि इससे एक और आगे पॉइंट आना है वो इससे थोड़ा सा बड़ा है, उसको मेरे ख्याल से बड़ा पानी कहते हैं। कैंपिंग वगैरह का काफ़ी इंतज़ाम है यहाँ पे भी, और कंटीन वगैरह भी है यहाँ पे। इसका जो पत्थरों वाला सेक्शन है वो ख़त्म ही नहीं हो रहा, पत्थरों वाला ट्रैक का सेक्शन पिछले कोई 20-25 मिनट से चलता आ रहा है, और कोई एक्सट्रीम मतलब सही सबर का इम्तिहान वाला ट्रैक है ये, और सही वो पत्थर हैं, मतलब अगर थोड़ी सी भी अगर इसमें वो फनकारी या स्पीड मारोगे ना, दिखाओगे फनकारी, तो टायर जो है वो फारिग हो जाएगा। होने को तो ऐसे भी हो सकता है, लेकिन अल्लाह खैर करे, बस पहले दूसरे गियर में 10-12 की स्पीड पे जो है वो बस चला सकते हैं आप यहाँ पे। पिछले 20-25 मिनट से ये चलता आ रहा है। देवसाई को क्रॉस करना ये सही सबर का इम्तिहान है, मैं तो ये कहता हूँ। इतना शुक्र है अल्लाह का कि अभी तक बारिश नहीं मिली, अगर बारिश होती थी रोड पे तो सही लग जानी थी। अभी जो है वो नीचे की तरफ उतर रहे हैं, लेकिन रोड की कंडीशन बिल्कुल वैसी है अभी भी, और वो जो इस वक्त सामने है वो बड़ा पानी है। पत्थरों वाला जो सेक्शन है रोड का, ये काला पानी से कोई 15-20 मिनट पहले का शुरू हो गया, अभी तक चलता आ रहा है, इसने सही बस करवा दी है। तो ये है देवसाई, ये वर्ल्ड सेकंड हाईएस्ट प्लेन है, और ये इसको द रूफ ऑफ वर्ल्ड भी कहा जाता है, दुनिया की छत। और ये बेसिकली स्कर्दू और अस्तौर के दरमियान में एक बहुत बड़ा मैदान है, और यहाँ पर बहुत तेज़ हवा होती है, और तकरीबन मौसम जो है वो यहाँ का कुछ पता नहीं चलता, 15-20 मिनट के अंदर से अचानक जो वो चेंज हो जाता है। इसको क्रॉस करने के लिए जब स्कर्दू का जगलोट का रास्ता बंद होता है तो फिर इस रास्ते को इस्तेमाल किया जाता है, तो इसको क्रॉस करने में पूरा दिन लग जाता है। इसका रास्ते में अभी जितना भी इसका पैच करके आया हूँ सब नीचे पत्थर हैं। जीप के लिए आसान है, लेकिन बाइकर के लिए एक मुश्किल काम है, मतलब मुश्किल नहीं है लेकिन सब्र चाहिए, आराम से पूरा दिन लग जाएगा। अभी जिस पॉइंट पे मैं खड़ा हूँ ये काला पानी है, सॉरी बड़ा पानी है, काला पानी जो पीछे आपने देखा था वो पॉइंट था। तो अभी जो है अभी स्कर्दू को यहाँ से तकरीबन 2.5 से 3 घंटे आराम से कहते हैं लग जाएंगे, तो अभी स्कर्दू का जो सफ़र है वो शुरू करते हैं।
पूरे देवसाई में अगर कोई अच्छा पॉइंट है ना जो सबसे मतलब मुझे अच्छा लगा वो ये वाला पॉइंट है। मुझे नहीं पता कि ये काला पानी पे है, काला पानी से जैसे ही आप ब्रिज पे आएंगे आपको नज़र आ जाएगा। मुझे नहीं पता कि इनके क्या रेट्स हैं और क्या इनका नाम है, लेकिन ये दिखने में मतलब बड़ी कमाल की लोकेशन पे है और वो अच्छा एक सेटअप बनाया लग रहा है उनका ना। जो है मुसलसल मतलब नीचे जाना है, वो सामने रोड जो नज़र आ रहा है, एक इम्तिहान ख़त्म होता है तो अगला शुरू हो जाता है। रोड मेरे ख़्याल से अच्छा मिलेगा जब सतपारा चेक पोस्ट आएगी ना, वहाँ से जाके जाए जो वो रोड की कंडीशन है मेरे ख्याल बेहतर होती है। फाइनली जी कोई तीन बजने वाले हैं, तो 10 बजे का मैं निकला हुआ था, 10 बजे के बाद मुझे अब असफाल रोड जो है वो नज़र आया और थोड़ा सा बाइक जो है वो तीसरे गियर में गया है। कसम से ये जो देवसाई का रास्ता ये बस करवा देता है, पत्थर ही नहीं ख़त्म होते। इसलिए मैंने यहाँ पे रोका है कि ये भाई की कैंटीन है यहाँ पर। उसने अच्छी चीज़ मुझे ये लगी कि उसने अपने जो सतपारा के नेशनल हीरोज़ हैं उनकी पिक्चर्स लगाई हुई हैं फ्रंट पे और नाम रखा हुआ है हसन सतपारा लेक व्यू पॉइंट होटल सतपारा। इसमें वो जितने भी नेशनल हीरोज़ हैं हमारे, नासिर हुसैन सतपारा, हसन सतपारा, अली सतपारा साहब जो सबसे ज़्यादा फेमस हुए थे, और अली रज़ा सतपारा साहब, तो इन सब की जो है वो पिक्चर्स यहाँ पे इन्होंने लगाई हुई। सतपारा चौकी पे इंट्री करवा ली है और यहाँ से सतपारा लेक का व्यू आ गया है। यहाँ से तो बहुत खूबसूरत लग रही है। तो अभी इसको यहाँ उस तक पहुँचने के लिए मेरा ख्याल है कि कोई 10 मिनट लग जाएंगे शायद। अभी मेन स्कर्दू शहर में इंटर हो गए हैं। पहले जाना है एटीएम पे, तो वो मैंने यहाँ से पूछा तो वो कह रहे हैं कि जी अलमदार चौक है, वहाँ से आपको एटीएम मिलेगा और कहीं नहीं मिलेगा। तो वहाँ से होके हमने निकलना है सफरंगा के लिए, सफरंगा डेजर्ट के लिए। तो डेजर्ट के बाद कोशिश है कि जो ब्लाइंड लेक है उससे आगे वहाँ पर कैंपिंग की जाए। तो देवसाई से थोड़ा सा तेज़ आने का मकसद यही था कि चलो सफरंगा में जो है वो कोल्ड डेजर्ट में वो शाम मिल जाए देखने के लिए। ये रोड है भाई शिगर की, और ये आइकॉनिक रोड है शिगर की। दोनों साइडों पे डेजर्ट शुरू हो जाएगा, आगे बाबे शिगर आएगा।
मैं अभी तक सफरंगा कोल्ड डेजर्ट में ही हूँ। यहाँ पर शाम इतनी कोई कमाल की मेरी गुजरी है कि सारी थकावट जो देवसाई वाली थी वो उतर गई है। तो इसके बाद मेरा प्लान था कि ब्लाइंड लेक जाके कैंपिंग करने का, लेकिन ब्लाइंड लेक जो है वो महरम है यहाँ पर, तो इस वजह से उन्होंने कैंपिंग वहाँ पर कोई भी इंतज़ामिया नहीं है। तो इस वजह से वहाँ पर ना खाने का कोई हिसाब है, ना कोई कंटीन उधर ओपन है, तो इसलिए वहाँ पर नाइट्स जो है ना वो पॉसिबल नहीं है। तो फिर मैं अभी स्कर्दू वापस जा रहा हूँ। एक हमारे कमालिए के भाई हैं, मैंने उनकी एक पोस्ट देखी थी, टूरिस्ट का ग्रुप था फेसबुक पे ना, तो उन्होंने पोस्ट एक दफ़ा की थी कि मैं कमालिए से स्कर्दू शिफ्ट हुआ हूँ, तो यहाँ पर मतलब उन्होंने साथ होटल का जो है वो काम शुरू किया है। तो फिर मैंने उनको कॉल की थी तो वो कह रहे थे कि रूम वगैरह अवेलेबल हैं तो आप इधर आ जाओ। उन्होंने ख़ास तौर पे लिखा था कि बाइकर के लिए जो है वो स्पेशल डिस्काउंट है, उनके लिए स्पेशल वेलकम है। तो मैंने उनको कॉल करके बताया कि मैं आपके साथ वाले शहर से हूँ चीचा वतनी से, और मैं एक ही अकेला ही हूँ, तो अगर अवेलेबल है कोई रूम तो मुझे बताएं। उन्होंने कहा जी आप बस आ जाएँ।